खबर बलिया से है, जहां गंगा की बाढ़ की विभीषिका लोगों के लिए बर्बादी का सबब बनी है। गंगा का रौद्र रूप देख तटीय क्षेत्रों के लोगों में दहशत का माहौल है। गंगा में आई बाढ़ में देखते ही देखते एक पक्का मकान गंगा के पानी में समा गया। सिर्फ कुछ सेकंडों में ही गंगा किनारे बना पक्का मकान गंगा में विलीन हो गया। बाढ़ का ये कहर बैरिया क्षेत्र के कहरपुर गांव में नजर आया, जहां गंगा किनारे बना एक मकान गंगा कटान के चलते महज कुछ सेकंडों में पूरा का पूरा गंगा में विलीन हो गया। आसिफ हुसैन, ज़ैदी की रिपोर्ट।